नमस्कार दोस्तों आप घर बनाने का प्लान कर रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि भाई कॉन्ट्रैक्टर आपसे पर स्क्वायर फीट घर बनाने का क्या रेट लेगा। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने इसका एक वीडियो सीरीज शुरू किया हूँ जिसे कॉन्ट्रैक्टर रेट ऑफ हाउस कंस्ट्रक्शन इन इंडिया, जिसका आज पार्ट 3 है। अगर इससे पहले वाला आपने सीरीज नहीं देखा जरूर जाकर देख लीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि एक जनरल जो है जिसको कि हर कोई को पता है कि भाई विथ मटेरियल घर बनाने का खर्चा क्या होगा। विथ मटेरियल मतलब कि सब कुछ वो करके देगा, फुटिंग से लेकर के फिनिशिंग तक सारा काम, टाइल पेंट आरसीसी सब वर्क, ये आपका लेगा। वो एक एवरेज हम बता रहे हैं 1300 रुपया पर स्क्वायर फीट, इतना रुपया लेगा वो, ठीक। आपका जितना स्क्वायर फीट का घर है 1000 का है इंटू 1300 कर दीजिए, उतना आपको खर्चा पड़ेगा। विदाउट मटेरियल आपका एक जनरल जो है 200 रुपया पर स्क्वायर फीट। हाँ, अब ये रेट में थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, कहीं पे 180 रुपये पर स्क्वायर फीट भी लेता है आरसीसी वर्क का। हाँ, इस विदाउट मटेरियल में सिर्फ आपका उसमें क्या करके देगा, ओनली आपका जो है आरसीसी वर्क करेगा और साथ ही आपका ब्रिक वर्क प्लास्टर करके कंप्लीट करके चला जाएगा वो। अब हम एक एक करके चलते हैं, ठीक है। पहला बात करते हैं प्लास्टर। 12 mm का अगर प्लास्टर करते हैं तो प्लास्टर का काम, तो उसका जो है आपका रेट क्या लेगा। ये रेट लेगा दोस्तों आपका 8 रुपया पर स्क्वायर फीट। और जैसे जैसे ये बोलिए ग्राउंड फ्लोर का, फर्स्ट फ्लोर में जाएंगे 9 रुपया, सेकंड फ्लोर में जाएंगे 10 रुपया, ये जैसे जैसे फ्लोर ऊपर बढ़ेगा 1-1 रुपया जो है इसमें ऐड होते जाएगा। फिर आगे बात करते हैं वही, अगर प्लास्टर अगर आप करते हैं 20 mm का, तो उसका ये शुरू होगा आपका ग्राउंड फ्लोर का 10 रुपया पर स्क्वायर फीट। जैसे इसमें भी जैसे जैसे फ्लोर ऊपर बढ़ेंगे, अब ज़्यादातर 20 mm का थिकनेस का प्लास्टर जो है रहता है आपका आउटर वॉल में रहता है, इनर वॉल में जो है 12 mm का रहता है। अब आगे बात करते हैं हम लेबर चार्ज फॉर स्टेजिंग फॉर प्लास्टर। अब स्टेजिंग करने के लिए, बाहर स्टेजिंग करने के लिए, अंदर स्टेजिंग करने के लिए आपको प्लास्टर करने के लिए आपको स्टेजिंग करना पड़ेगा, तो उसके लिए क्या रुपये लेगा, तो उसके लिए रुपये लेगा आपका ये जो है 2 रुपया पर स्क्वायर फीट। वो आपको स्टेजिंग करके देगा जिसमें बांस बल्ली यूज होगा। अब आगे क्या है, लेबर चार्ज फॉर मोल्डिंग प्लास्टर। बहुत जगह प्लास्टर में डिजाइन करवाते हैं हम लोग, तो उसका मोल्डिंग करने का जो है कितना रुपये लेगा, तो इसका आपका लेबर चार्ज जो रहेगा आपका ये रहेगा 13 रुपया पर रनिंग फिट। इस तरह का रहेगा, रनिंग फिट के हिसाब से आपको जो है वो लेगा। फिर आगे बात करते हैं लेबर चार्ज फॉर हैकिंग कॉलम बीम स्लैब। प्लास्टर से पहले हम लोग तो ऐसे ही बीम पे हो चाहे कॉलम हो चाहे स्लैब में तो करते नहीं, हम लोग वहाँ पे हैकिंग करते हैं जिससे कि प्लास्टर को उसका पकड़ बनाए रखे, तो उसका कितना रुपये लेगा, तो हैकिंग का लेगा दोस्तों आपका ये मतलब 0.50 आपका ये स्क्वायर फीट, मतलब 50 पैसा पर स्क्वायर फीट वो हैकिंग का लेगा। उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, स्लैब में थोड़ा सा हैकिंग कर देगा, बस हो गया। आगे बात करते हैं लेबर चार्ज फॉर चिकन वायर मैश फिक्सिंग। हम लोग ज़्यादातर प्लास्टर में जहाँ पे ज्वाइंट आता है ब्रिक वर्क या ब्रिक का और दीवार का, वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं चिकन मैश मतलब कि मुर्गा जाली फिक्स करते हैं। तो अब उसका क्या रुपये लेगा, तो ये लेगा फिक्सिंग करने का लेगा 1 रुपया पर स्क्वायर फीट। तो दोस्तों यहाँ पे आज आपने 6 ऐसे रेट के बारे में जाना जो कि अगर आप घर बना रहे हैं तो यही इसी के अराउंड आसपास रहेगा। हो सकता है कहीं कम हो कहीं ज़्यादा हो, लेकिन मैंने आपको एक एवरेज रेट बता दिया और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो सीरीज आपको ज़रूर पसंद आ रहा होगा। अगर आपको पसंद आ रहा है ज़रूर मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ख़ास करके हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस यही रहता है कि जब सिविल इंजीनियरिंग पर कोई नया वीडियो आपके लाएगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन में दिखेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।